हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप लोग। तो आज हम लोग फिर से आ गए वॉशिंग मशीन रिपेयर करने। ये देखिए लॉयड हैवेल्स का वॉशिंग मशीन है। तो अभी खोल के देखते हैं क्या क्या फॉल्ट है। नट वगैरह जितना है सब खोल लेना है। काफ़ी पुराना है इसलिए थोड़ा सा हार्ड है। तो देख सकते हैं गाइस, इसका पल्सेटर ख़राब है, इसको चेंज करेंगे। और इसका ये भी ख़राब है गियर बॉक्स, गियर को भी चेंज करना है। तो देखिए इसका हालत कितना ख़राब हो चुका है। इसको आराम से खोलना है। नट खोल के ऐसे खींचना है घुमा घुमा के। खोल दिए। अब ये देखिएगा, इस कैपलॉन लगाना है इसमें ताकि पानी लीकेज ना हो। अच्छे से लगा लीजिए। इसको ऐसे लगाना है। आप देख सकते हैं फिट बैठ गया आराम से। इसमें नट लगा लेना है, सारे स्क्रू को अच्छे से लगा लेना है। ये लग चुका है। अब ये देखिएगा, इस पुराना वाला का हालत कितना ख़राब हो चुका है। ख़राब है लेकिन नया लगा लिए। इसका देख सकते हैं गाइस, लग गया है नया पल्सेटर। ये देखिए चालू हो गया। तो चलिए गाइस, अब मशीन चालू हो चुका है। तो चलिए गाइस, टाटा बाय बाय। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक सब्सक्राइब।